हाय दोस्तों, आई एम बैक। मेरा न्यू ब्लॉग देखने के लिए आप लोग तैयार हो जाइए एंड मेरे चैनल को लाइक करिए एंड सब्सक्राइब करिए। गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह की राम राम जी। देखो आज हमारे यहाँ पे कोहरा जमा हुआ है, देख सकते हैं आप। मौसम बहुत कोहरा भरा है। सुबह की चाय पीते हुए हम लोग जा रहे हैं अपने घर। सुबह की चाय आप पीजिए दोस्तों। सुबह के 8 बज चुके हैं और ये स्कूल जा रहे हैं। मेरे तरफ बगल में हाय करो, बगल में जल्दी आओ। पापा तुमने वाला खाया आप देख सकते हैं सुबह के 8 बज चुके हैं तो ये बच्चा मेरा स्कूल जा रहा है। हाय करो, हाय हाय गाइस। मैंने अभी ब्लॉग नहीं बनाया था। आप सोच रहे होंगे कि ब्लॉग क्यों नहीं आ रहा है। मेरा मोबाइल ख़राब हो गया था तो इस वजह से मुझे अपने पति के मोबाइल से ब्लॉग बनाना पड़ा। देख सकते हैं सुबह के 8 बज चुके हैं, 7:15 हो रहे हैं। बच्चों का जाने का टाइम हो गया है स्कूल, इनके पेपर चल रहे हैं अभी। आप पी सकते हैं चाय। देखिए चाय हम पी रहे हैं। वो भी बहुत अच्छी बनाती है मम्मी। आओ अब बात करो कि ना हमारी मम्मी बहुत अच्छी चाय बनाती है। आओ जल्दी आप भी पीजिए गैस आके, बोलो। सुबह सुबह चाय का टाइम होता है तो अच्छा लगता है। देखिए गैस, बिस्किट चाय में बोर के ऐसे और ऐसे। इनने चाय पीना स्टार्ट कर दिया है जो उठे सो के हमारे पतिदेव। देख सकते हैं आप, हाय करो। तुम तो अलग ही है, ब्लॉग चलता है, तुम शांत रहा करो, थोड़ा सा हाय कर दिया करो बस। इधर पे लाइट बंद है। कहाँ गया अभिनव? ए दादी वीडियो बना तो दे, आज ब्लॉग बना रही आज। जी हमारी दादी बैठी हुई हैं। दादी हाय करो। हाँ हाँ सही। सुबह का नाश्ता बनाने जा रही हैं दादी हमारी। सासू माँ है हमारी। वो बड़ा बेटा कॉलगेट कर रहा है हमारा, सुबह उठा है अभी। आप देख सकते हैं मैंने बहुत दिनों बाद ब्लॉग बनाया है। अभी किचन में ऐसे ही पड़ा है सब कुछ। सुबह का नाश्ता वास्ता हो रहा है बच्चों का। अब आपको डेली ब्लॉग मिलेगा। मेरा मोबाइल ख़राब हो गया था तो इस वजह से मैं ब्लॉग नहीं बना पा रही थी। आज कोहरा जमा हुआ है, मैंने आपको दिखाया जैसे कि। अभी हम लोग बिस्किट खा रहे हैं। ये बिस्किट जो देख रहे हो आप प्लेट में रखे हुए हैं, ये बने हैं किस चीज़ के अम्मा? सूजी के। हाँ सूजी के बने हैं, मीठे बिस्किट हैं। हाँ मीठे बिस्किट हुए हैं। ये मैगी है बच्चों की जो अभी बनानी है मेरे को, तो अभी बनाऊंगी तो इसका ऐड अभी दिखाऊंगी आपको। मैगी का दिखाऊंगी अभी। आप देख सकते हैं गाइस, ऊपर कोहरा जमा हुआ है। छत पे आ चुकी हूँ मैं, पूरे में कोहरा है। ठंडी ठंडी लहर चल रही है गाइस, देख सकते हैं आप। पूरे में कोहरा जमा हुआ है, कहीं पे भी बारिश है। देख सकते हैं आप मेरे पीछे, आप देख सकते हैं कितना कोहरा जमा हुआ है। ठंडी लहर चल रही है। ये हमारा नाच डला हुआ था गैस। अब धूप की कोई वो नहीं है तो भरना पड़ेगा इस वजह से। देखिए गैस
आप देख सकते हैं तो कोहरा जमा हुआ है, धूप का कहीं पे नामो निशान नहीं है गाइस। देखो गाइस, हम नहा के फ्री हो चुके हैं, अब हम बनाने जाएंगे खाना। मंदिर की सफाई कर रही थी गाइस, खाना खाया, कुछ गरम गरम रोटियां सेकेंगे तो खाएंगे फिर। आप देख सकते हैं चाय बन रही है, क्या दिखा रहा है उसमें भैया, बोलो। आप देख सकते हैं गाइस, चाय बन रही है। क्या बना रही है, देखिए मम्मी चाय बनाई। देखो भाई, मेरा बड़ा भाई लेके गया है, अभी जा रहा है। देखो ये यहाँ से ले लो, इसमें से पी लो। और भैया ये इसमें से पी लो चाय, तुम पापा को दिया। भाई देखो ये मेरे बर्तन। 4 बजे का टाइम है शाम का, 4 बज गए। तुम सामने वहाँ दिखा रहे, यहाँ पे दिखा रहे मेरे को। शाम के 4 बज रहे हैं गैस, आप देख सकते हैं चाय गरम गरम पी जा रही है, आप भी पीजिए। ले पापा को दे के आप जा, कर दे। ब्लॉग बना रहे, ब्लॉग बंद कर दूं? बंद कर दूं? ब्लॉग बना दे, ब्लॉग बना दे। अभी कहाँ उसमें चालू रहने दे, अभी और चाय बना के अपन चाय पीना, आप देख सकते हो। और बंद कर दो। जैसे अभी मेरे बच्चे ने कहा कि शाम के 4 बज चुके हैं, तो सही बात है। तो हम शाम के 4 बजे चाय पी रहे हैं अपना, और ब्लॉग बना रहे हैं, आप देख सकते हो। चाय के साथ बिस्किट भी खाया जा रहा है शाम के। बहुत काम था आज, तो इस वजह से मैं फिर कपड़े वपड़े धोने चली गई। मंदिर साफ करा मैंने, तो उसके बाद फिर मैं छत पे धूप लेने चली गई। तो इस वजह से शाम के अभी मैं नीचे आई 3 बजे, तो फिर मैंने खाना पीना खा के तो वीडियो एडिट की और ब्लॉग बनाना स्टार्ट किया, आप देख सकते हैं। हाय गाइस, देखो सुबह हो गई है, हमने पूजा पाठ कर ली है सुबह की। राम राम जी। बहुत काम था, झाड़ू पोछा लगाया, फिर उसके बाद सुबह के 9 बज रहे हैं, 9:30 बज रहे हैं, देख सकते हैं आप। जी अभी आए हैं तो फिर बनाई चाय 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 तो पियेंगे। 10 बज रहे हैं, ओ माय गॉड, 10 बज रहे हैं सुबह के, देख सकते हैं। सुबह के 10 बज चुके हैं, अब नाश्ता पानी बनेगा। हाँ, आपको अभी बताऊंगी मैं। तो जी हम चाय गरम करने जा रहे हैं। चाय गरम कर चुके हैं हमारे मिस्टर जी। जी हुई चाय गरम है, चाय पियेंगे। चाय तो चाय है, इन्होंने ही बनाई है चाय। तो चाय देखिए, चाय पत्ती डाली उसमें। मैं बनाने जा रही हूँ आलू मटर की सब्जी, आप देख सकते हैं। मसाला भुज रहा है, इसमें ऐड करना है मटर और आलू। इसके बाद मैं देखूंगी, आपको बताऊंगी। रोटियां भी सेकनी है मेरे को अभी, तो अभी मैंने मसाला भूजा है, देख सकते हैं आप, देख सकते हैं। देखिए, इसमें मैंने डाला है प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, फिर मैंने इसमें टमाटर भी डाल रखा है। इसमें मैंने लाल मिर्च, धनिया, हल्दी। तो इस तरीके से आलू मटर मैं बनाऊंगी, देख सकते हैं आप। ये मटर रखी हुई है मेरी अभी, ये अभी मटर बनाऊंगी मैं। मसाले में अभी इसमें भर रही थी गैस, इसमें जा रहा था मेरा मसाला जी। और जी मैं बनाऊंगी, इसमें आलू डालूंगी, इसमें ऐड कर मसाला अच्छी तरह से पक जाएगा। मुझे तो बनाना है,
के लिए बन चुकी है सब्जी, तब तक के लिए बाय। देखो गाइस, अब मैं जी चावल बनाने जा रही हूँ। अभी मैंने रख दिया है कुकर, देख सकते हैं आप। उसमें मैंने जीरे डाल दिए हैं, थोड़ा अंधेरे की वजह से नहीं दिख रहा है, अब दिखना चाहिए। हाँ, ये थोड़ा सा बुला बना मेरा। ऐसे पकड़ना आप, बिल्कुल ना। देखो गाइस, हाय गाइस, अब चावल बनाने जा रही हूँ मैं। यहाँ पे तो चावल मैं इसमें बनाऊंगी। सब्जी बन चुकी है मेरी, सब्जी बन चुकी है। तो थोड़ा सा इसमें धुल लूँगी ना चावलों को, तो अच्छे से साफ हो जाएगा। चावल बनाऊंगी, फिर उसके बाद रोटियां सेकूंगी। थोड़ा रोटियां सेकने के बाद कपड़े भी धुलने हैं मेरे को, अभी कपड़े भी धोऊंगी अभी। ये देखो चावल यहाँ पे जो कि जीरा हो चुका है, दिखा है ना। चावल डाल दिए मैंने इसमें। आलू मटर की सब्जी रसेदार बनी हुई है। तो बच्चे कह रहे हैं मम्मी चावल बनाओ, चावल, तो चावल बना रही। हमें भी दिखाओ, हमें दिखाओ इसमें, फिर इसमें हमें दिखाओ। अब इसमें मैं पानी ऐड कर लूँगी, पानी डालूंगी इसमें, यहाँ से इससे। अब जी इसमें जाएगा, थोड़ा सा नमक भी डालूंगी चावल में। चावल में नमक डालने से स्वाद अच्छा हो जाता है चावल का। मुझे नहीं कर पिया ऐसे बना कर ब्लॉग है वो। नमक डाल दिया, अब मैं इसमें ढक्कन लगा दूंगी ऐसे, और ये सीटी बोलेगी 3 सीटी में पक जाएगा चावल। और ये देख सकते हैं आप, सब्जी बन गई आलू मटर की, जिसमें मैंने आपको बताई दिया है पिछले ब्लॉग में। अभी रेसिपी बताई थी आपको, ऐसे से बनाई है मैंने। तब तक के लिए आटा गूंदूंगी, रोटी बनाऊंगी, तो पूरा ऐड बताऊंगी। तब तक के लिए बाय। अब हम लोग सोने जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं, अब रात के 10 बज चुके हैं। घड़ी में आप देखिए, कैलेंडर टंगा है, ये कमरे के ऊपर घड़ी है, ये है। बच्चे और हम सब लोग सो रहे हैं। पता था तो अभी कल का ब्लॉग डालना है, इसी में अभी डालेंगे ऐड करके सब। सुबह मिलेंगे, गुड नाइट एंड स्वीट ड्रीम्स।